मुझे एसी ट्रैवल्स पकड़ा सामने पाउंड डाला दो पाउंड भी नीचे में डालना घसीट को नीचे में घसीट डालना नहीं गाड़ी में तो बने सेब का सेब ध्यान नहीं साथ दे कहां और यहां नहीं है हां तो गाड़ी बड़ी ज्यादा की है तो भी एक जने बैठो पीछे नहीं ना मैं गाड़ी में आया था गाड़ी में हूं क्या बात है